Our guest today is Mohammad Jamshed, who is the member traffic at the Ministry of Railways. He's also the ex-officio secretary to the Government of India. He's had a 36-year-old long outstanding career with the Indian Railways. It is indeed my privilege and pleasure to welcome him to Aaj Savere. Thank you for coming, sir. Thank you very much, Nidhi, for having me on the program. Railways is a very important strategic source of a country's GDP going up. जैसे कि देखा जा रहा है और कहा जाता है कि चाइना की सारी की ग्रोथ में काफी हद तक रेलवेज का हाथ है. तो अगर हम भारतीय रेल के बारे में बात करें from its very journey, तो आप क्या बोलना चाहेंगे उसके बारे में, क्योंकि आपने इतना closely देखा है उसको. This is an organization that started about more than 150 years ago. I mean, and this is a legacy that we have inherited. And the kind of infrastructure that was provided up to the time of independence, that has been doubled and tripled. I mean, today what we inherited was roughly around 52,000 kilometers, route kilometers of railway system on in the country. That has grown to 115,000 kilometers of railway lines. And the tracks, basically. We operate through 7,500 stations. We have a huge stock of rolling stock, which is for moving the freight goods and the goods across the country, roughly around 2,45,000 wagons, another about 60,000 coaches and about 10,000 locomotives, and a very strong 1.3 million workforce. Yes, absolutely. But this is the size, this is a mammoth size of an organization, an organization which is deeply involved in the national development and integration for a number of years. You also asked me about how this is happening elsewhere and vis-a-vis the GDP. Especially China's example. Especially China's example. In fact, it's not about the GDP, it's about the logistics cost. For any manufacturing industry, for any industry in the country, for the development, the logistics cost should be roughly around below 10%. In India, it is roughly around 17 to 18%. In China, about 12 to 13%. So we have to bring down these costs in terms of efficiency, the unit cost of operation, and that will generate and provide the real stimulus to the growth of the economy. Sir, agar hum baat kare, aapke kaam ki, jo aap as member traffic dekh rahe hain, तो वन इज द फ्रेट ट्रैफिक एंड वन इज द पैसेंजर ट्रैफिक. तो अगर हम सिर्फ फ्रेट ट्रैफिक की बात करें तो फ्रेट से मेरी अंडरस्टैंडिंग एज ए लेमैन ये है कि सीमेंट जाता है, स्टील जाता है, कोयला जाता है. आप इसके बारे में क्या बोलना चाहेंगे? देखिए, फ्रेट हमारे यहाँ का बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट है. वी हैव टू सेगमेंट्स, अगर कहे जाए आजकल के हिसाब से, तो हम लोगों के तीन सेगमेंट हो गए हैं. एक पैसेंजर सेगमेंट है, एक फ्रेट सेगमेंट है, एक नॉन फेयर रेवेन्यू सेगमेंट है, विच इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. आई विल बी टॉकिंग टू यू अबाउट इट लिटिल लेटर. As far as the freight segment is concerned, freight segment, Indian Railways को 2/3 revenue जो हमारी मिलती है वो हमको freight से मिलती है. And these, the freight segment is, the volumes you can talk about is roughly around 1100 million tons per year. I mean, this is the size of the transportation by rail of various commodities. Out of this, roughly around 45 to 50% is coal, which is moved to the thermal powerhouses. Food deficient states. We move the entire food grain from northern states to southern states to northeastern states. We move cement from all over the country, from the main plants to the markets. We move steel, iron ore, containers for export and import, and also for the domestic markets, and many other commodities. So this is the freight size, which is something like 3 million tons of freight loading every single day. This is one of the biggest in the world. और अगर passenger traffic की सर बात करें तो ये माना जाता है कि इंडिया में सबसे कम रेलवे फेयर्स हैं, ऐसे कहा जाता है, ऐसा मैंने पढ़ा है. तो जिससे आई थिंक यही बात प्रूव होती कि हर गरीब के पास रेल जा सकती है, जाती थी और जाती है और जाती रहेगी. तो अगर हम इसकी बात करें तो ये कहाँ तक सच है कि हमारे फेयर्स कॉम्पिटिटिव नहीं हैं, ऐसा कहा जाता है?
देखिए, हमें भी इस बात का, मैं एक तरह से देखा जाए तो हमें इस बात का गर्व है कि ये एक आम आदमी की सवारी है। भारतीय रेल में हमारे पास बहुत सारे क्लासेस हैं, हमारे पास फर्स्ट एसी क्लास भी है, एग्जीक्यूटिव क्लास भी है, हमारे पास डिफरेंट ब्रांड्स ऑफ ट्रेन्स हैं जो इस टाइम पे चलती हैं, जिनमें कुछ में किराए डिफरेंट होते हैं, लेकिन लार्जली हमारा 80 से 85% लोग जो हैं वो आम आदमी और कॉमन पर्सन हैं। अगर आप पैसेंजर फेयर्स की बात करें जो कि दुनिया में सबसे सस्ते हैं, और मेरे ख्याल से दुनिया में ही सस्ते नहीं है बल्कि अगर हम देखें तो हमारे यहाँ के जो रोडवेज़ के जो फेयर्स होते हैं एक स्टेशन से दूसरी जगह जाने के लिए, उनसे भी बहुत सस्ते हैं। हम अपनी टोटल जो कॉस्ट आती है हमारी एक यात्री को 1 किलोमीटर ले जाने में, वो आती है, हमारी कॉस्ट है 76 पैसे और हम उससे चार्ज करते हैं 36 पैसे। Imagine, yes. तो हम 50% से भी कम में, अपनी कॉस्ट के 50% से भी कम में उनको ले जाते हैं, और बहुत सेटिस्फैक्शन मिलता है जब हम देखते हैं कि पंजाब से अगर एक वो लेबर है वहाँ से बैठ रहा है ट्रेन में और उसको बिहार वापस जाना है, उसको बम्बई से यूपी की ओर वापस आना है, क्रिस क्रॉस मूवमेंट होने हैं, हमारे यहाँ फेयर्स होते हैं, पिलग्रिमेज सेंटर्स होते हैं, टूरिस्ट डेस्टिनेशंस होते हैं, कंट्री वाइड नेटवर्क है। तो ये कन्याकुमारी से चलता है और ये सीधे कटरा तक भी पहुँचता है नॉर्थ में, और अगर हम वेस्ट से देखें तो ओखा से अगर चलेगा तो ये सीधा, अब तो हम लोग नीचे सिलचर तक पहुँच गए हैं आसाम में, अगरतला पहुँच गए हैं जी। एब्सोल्युटली। और एक आपकी स्टडी हुई है अभी ट्रांस एशियन कंट्रीज के साथ सार्क की, उसमें बड़ी महत्वपूर्ण बातें ये निकल के आई हैं कि शायद कनेक्टिविटी आप लोग जो सोच रहे हैं, जो विचार कर रहे हैं, वो कुछ इस तरह से है कि शायद इन द टाइम्स टू कम वी सी इंडिया कनेक्टेड टू ट्रांस एशियन कंट्रीज एज वेल और इवन बियॉन्ड दैट। तो ये कैसे मुमकिन होगा? दिस वाज अ स्टडी, आई वाज फॉर अ ब्रीफ व्हाइल एज एन इंटरनेशनल कंसल्टेंट doing a study for SARC, and SARC was wanting us to conduct a study for regional transport connectivity in South Asia. So that was one study that we had already done. As far as the neighboring countries are concerned or the subcontinent is concerned, hum already Bangladesh se hamare saath mein already ek bilateral protocol hai jisme hum log goods train bhi chalate hain aur saath mein passenger train bhi chalti hai Kolkata se aur Dhaka ke liye. इसी तरह से पाकिस्तान के साथ भी एक प्रोटोकॉल है जिसमें वाघा अटारी बॉर्डर से हमारे यहाँ से वैगन्स का इंटरचेंज भी होता है और पैसेंजर ट्रेनों का इंटरचेंज भी होता है। नेपाल के लिए हम अभी कंटेनर ट्रेन ले जाते हैं, लेकिन नेपाल, भूटान, म्यांमार, इन सब की तरफ जाने के लिए हमारे ऑलरेडी प्रोजेक्ट्स हैं जिनके ऊपर काम चल रहा है। ये सारी की सारी सार्क कंट्रीज हो गई। आपने पूछी एक बात ट्रांस एशियन रेलवे की। ट्रांस एशियन रेलवे का एक कॉन्सेप्ट है, ये कॉन्सेप्ट बहुत दिनों से चल रहा है और पिछले बल्कि 40 साल से लोगों ने सुना हुआ होगा ट्रांस एशियन रेलवे। फाइनली मैं इसको बताना चाहूँगा कि थ्योरी क्या है। ट्रांस एशियन रेलवे में एशिया को यूरोप से रेल से कनेक्ट करने की ये एक मुहिम है जो यूनाइटेड नेशंस के एस्केप द्वारा चलाई गई है। उन्हीं ने इसको एक इंटरगवर्नमेंटल एग्रीमेंट सब लोगों से मिलकर साइन भी करवाया है। इसमें 3 कॉरिडोर्स हैं, एक जो चाइना से मंगोलिया होते हुए सेंट पीटर्सबर्ग जाता है, दूसरा कॉरिडोर है जो कुनमिंग से और सेंट्रल एशिया होता हुआ और ईरान होता हुआ और यूरोप पे जाता है, तीसरा कॉरिडोर जो सदर्न है और हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है वो है सदर्न कॉरिडोर ऑफ ट्रांस एशियन रेलवे। ये इसकी एक कल्पना जो है वो ये है, सिंगापुर से ये कॉरिडोर कनेक्ट होके और म्यांमार होते हुए और भारत में और बांग्लादेश में होते हुए और पाकिस्तान, ईरान होते हुए इस्तांबुल जाके और इस्तांबुल के बाद फिर कापिकुले से बल्गारिया एंड देन यूरोप एंड एनी वेयर इन यूरोप इट कैन रीच। इसमें 2-3 जगह पे मिसिंग लिंक्स हैं। एक टर्की में एक मिसिंग लिंक है जहाँ पे फेरी क्रॉसिंग होती है, एक लेक तत्वान है वहाँ पे। दूसरी एक मिसिंग लिंक थी जो पाकिस्तान ईरान के बॉर्डर पे थी, वो अभी अभी कमीशन हो गई है। फिर हम लोग कनेक्टेड हैं, इंडिया कनेक्टेड है, बांग्लादेश में हम ढाका तक कनेक्टेड हैं। अब हमारी कनेक्टिविटी जो आ रही है अगरतला अखोरा से, वो कनेक्टिविटी मिल जाएगी। हम जिरीबाम तक पहुंच चुके हैं इम्फाल के पास, वहां से हमको तामू जाना है जो म्यांमार का बॉर्डर है। तामू के बाद हम मंडले जाएंगे, मंडले से यंगॉन, यंगॉन के बाद 3 पैगोडा, थाईलैंड में एक मिसिंग लिंक है, एंड देन वी विल बी थ्रू। ओह लवली। तो ये एक कल्पना है और मेरे ख्याल से ऐसा लगता है कि सारी कंट्रीज पर मिलकर काम कर रही हैं और ये कल्पना साकार होगी जल्दी ही, तो शायद एक कनेक्टिविटी और सिंगल ट्रेन जर्नी यूरोप से और पूरे साउथ ईस्ट एशिया की तरफ इंडिया और सब कॉन्टिनेंट से होती हुई जा सकेगी। हम ले रहे हैं एक छोटा सा ब्रेक, बने रहिए हमारे साथ। रोहिणी दिल्ली 2014, डॉक्टर संजीव का अल्ट्रासाउंड क्लिनिक, अपराध लिंग परीक्षण करना। कुरुक्षेत्र हरियाणा 2015, तांत्रिक बाबा, अपराध लिंग चयन में सहयोग व प्रचार। फरीदकोट पंजाब 2014, गर्भवती महिला के पति और सास, अपराध लिंग परीक्षण करवाना। पीसी पीएनडीटी एक्ट के तहत लिंग जांच या चयन करना या करवाना,
या इसमें किसी भी तरह का प्रचार या सहायता करना कानूनन जुर्म है। इसमें 5 साल तक की सजा और 1,00,000 रुपए तक का जुर्माना हो सकता है। जांच करने वाले डॉक्टर का लाइसेंस रद्द किया जा सकता है। मार्च 2015 तक ऐसे 271 केसेस में सजा सुनाई जा चुकी है। दीवारों के भी कान होते हैं, कब समझोगे? जेल जाने के बाद लिंग चयन के विरुद्ध आवाज उठाएं, अपने जिला अधिकारी को तुरंत सूचित करें। बहू चश्मा ही नहीं ला कर देती, आंखें बन जाती है और इन महाशय को ही नहीं इनके जरूरी कागजों को भी संभालती है। पर अब वक्त है कि पूरा परिवार उसके लिए कुछ करे, इसलिए दूसरी या तीसरी तिमाही में एक बार उसे 9 तारीख को सरकारी अस्पताल जरूर ले जाएंगे, जहां सरकारी के संग प्राइवेट डॉक्टर्स भी आते हैं। प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान के तहत हर महीने की 9 तारीख को सभी सरकारी अस्पतालों में गर्भवती महिलाओं की विशेष सेहत जाँच मुफ्त की जाती है, ताकि अगर खतरे के लक्षण हो तो उनका सही समय पर इलाज कर सके। 9 तारीख को होने वाली माँ का ख्याल सबसे पहले। हमने एक सपना देखा है कि जब आजादी के 75 साल हो तब हिंदुस्तान के गरीब को भी अपना घर हो। प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण, लाभार्थी का चयन बीपीएल सूची की बजाय सामाजिक आर्थिक जनगणना वर्ष 2011 के आधार पर, सहायता राशि 1,20,000 या 1,30,000 रुपए, निर्माण क्षेत्रफल न्यूनतम 25 वर्ग मीटर यानी 267 वर्ग फुट, घर में रसोई, बिजली, पानी और शौचालय की व्यवस्था, आवास ऐप द्वारा निर्माण प्रगति की मॉनिटरिंग, ग्रामीण विकास मंत्रालय, भारत सरकार। स्वागत है आपका ब्रेक के बाद, एंड वी आर टॉकिंग टू मोहम्मद जमशेद, who's a member traffic in the Ministry of Railways. अगर हम बुलेट ट्रेन की बात करें तो जो जापान में बुलेट ट्रेन चलती है उसमें आपने क्या नोटिस किया, वो कैसे मतलब किस रफ्तार से चलती है और उसकी क्या कैपेबिलिटीज हैं? इंटरनेशनली जो कॉन्सेप्ट है ऑफ हाई स्पीड ट्रेन्स, दिस इज अ कॉन्सेप्ट विच टॉक्स अबाउट एनीथिंग ओवर 320 किलोमीटर्स इज कॉल्ड अ हाई स्पीड, एनीथिंग बिलो दैट इज सेमी हाई स्पीड और द नॉर्मल स्पीड। All these countries in Europe and Japan and Korea, they have already experimented with high speed, and in China of 320, 350. In fact, experiments have already been undertaken in France of 575 kilometers per hour train also there. I have had the personal experience of having traveled by Shinkansen, which is also popularly known as bullet train of Japan. This is a very, very different product. They run these high speed trains on dedicated corridors. I mean, these are the corridors which are on both the sides. They are already, there is a periphery and nothing can come in onto the tracks. And there are automatic systems. There is a loco pilot there, and 320 kilometers is the speed which gets governed automatically. This is one of the finest systems in the world. I've also had the experience of traveling by ICE, jo ek Germany aur France ke beech mein ek high speed train chalti hai. Aur ek Thalys hoti hai, TGV jisko bhi kaha jata hai, wo hamari France mein chalti hai. Ye high speed trains hai. इन सब कंट्रीज़ में ये जो बुलेट ट्रेन जो चली हैं, जो सेमी हाई स्पीड ट्रेन्स हैं, इनका अपना ऑपरेशन है और बड़ी एक्सपेंसिव ये गाड़ियाँ भी होती हैं। साथ ही साथ इन स्टेशनों पे, और ये एक तरह से कम्यूटर सर्विस चलती है, ये 300 से 400 किलोमीटर लोगों को एक घंटे में पहुँचाने की जो काम करती हैं, इससे एक तरह से कम्यूटर हो जाता है। सारा जो ट्रांजिट ओरिएंटेड डेवलपमेंट है, वो सबर्ब्स जो हैं बहुत बढ़ गए हैं। अब पेरिस का सबर्ब 300 किलोमीटर दूर हो गया है, अब फ्रैंकफर्ट का सबर्ब 250 किलोमीटर दूरी पे है, टोक्यो में लोग जो आते हैं काम करने के लिए वो 300, 400, 500 किलोमीटर ओसाका तक से आते हैं एवरी डे मॉर्निंग, क्योंकि इन ट्रेनों की वजह से, ये हाई स्पीड ट्रेन्स हैं। इसके साथ साथ इन ट्रेनों के जो पूरा सिस्टम है, इसमें अपार्ट फ्रॉम ट्रेन्स एक फेयर रेवेन्यू, नॉन फेयर रेवेन्यू जनरेशन भी होता है। इनके जो स्टेशंस हैं, उन स्टेशंस के ऊपर मैंने देखा जापान में 50-50 स्टोरीज के होटल्स हैं जी, स्टेशनों के ऊपर, और अंदर ही उसके 15 फ्लोर्स तक एक मॉल होगा, उसके बाद एक होटल है। इसी तरह